बोलिए, क्या जानना चाहते हैं? तबीयत खराब ज़्यादातर रहती है और सर दर्द होता है। हाँ। ये पीठ साइड में बहुत मतलब वहाँ लगता है कुछ चक्र टाइप का बहुत दर्द होता है। और रात में नींद जब से ये हुआ है तब से नींद नहीं आती रात में। और कान में जैसे चलती रहती है झिंगुर टाइप के, रात में आवाज़ आती है कान में बहुत। कभी कभी मतलब सपना भी बहुत भयानक आता है। माता जी, आपके ऊपर प्रेत बाधा है, आपके शरीर में प्रवेश करते हैं, आपको परेशान करते, आपका स्वास्थ्य खराब कर रहे तथा पेट में पीड़ा देते हैं, हाथ पैर मांसपेशियों में पीड़ा देते हैं, जीन खबीज आदि लगे हैं, सर भारी रहता है, चुभन होती है, आपको रात में नींद नहीं आती है, अभी आपको भय लगा हुआ रहता है कि आपके बच्चे को कोई ये परेशान ना करे, डर लगता है। एक मंत्र देता हूँ, इसका रोज जाप करिए, ये प्रेत वगैरह आना प्रवेश करना बंद करेंगे।